क्या नाम है आपका? मेरा नाम नरेंद्र कुमार है। नरेंद्र कुमार, आप इस समय हर्षरेक्स आयुर्वेद सुल्तानपुरी दिल्ली में बैठे हैं। जी जी। कृपया बताएं आप किस लिए आए हैं? ये मैं अपनी मदर के लिए आया हूँ। जी। क्या उनको शिकायत थी उनको? उनको पाइल्स की प्रॉब्लम है और खांसी बहुत है। जी जी। और ये खांसी उनका हार्ट में एंजियोग्राफी हुआ था करीबन साल 1.5 साल 2 साल पहले। हाँ 2 हाँ स्टंट भी डले थे उनको। हाँ। उसके बाद से खांसी ख़त्म ही नहीं हो रही थी। जी जी। ना रात को सो पा रही थी और पूरी रात बार बार पानी पी रही थी। अच्छा अच्छा। हाँ, तो उसके हमारे यहाँ से कितने दिन की दवा ले चुके हैं आप? अभी तो सिर्फ 8 दिन की दवाई ली है। अब उनकी खांसी कैसी है? खांसी में तो बहुत बढ़िया आराम है। खांसी जी तो एकदम से पहली खुराक के बाद ही उनको जी। अच्छे से नींद आई। और वो खांसी में तो आराम से बिल्कुल, रह पा रहे हैं? खांसी में तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। खांसी में तो बहुत बढ़िया आराम है। ठीक है, आप इस समय हर्षरेक्स आयुर्वेद सुल्तानपुरी दिल्ली में बैठे हैं। जी। धन्यवाद।